यहाँ आकर एहसास होता है कि सुकून खरीदने से नहीं मिलता, सुकून कुदरत में छुपा है। आज हम आपको लेकर चलते हैं दुनिया के सबसे बड़े कुदरती खजाने में, अमेज़न के जंगल में। ये वो जगह है जहाँ ज़मीन अपनी असल शक्ल में नज़र आती है, जहाँ फितरत की हर सांस में ज़िंदगी छुपी हुई है। पानी के बहाव की मधुर आवाज़ें आगे बढ़ते रहे। ये जंगल कभी ख़त्म नहीं होता। यहाँ हर तरफ सब्ज़ा ही सब्ज़ा। दरख्तों की बुलंदी आसमान से बात करती है। हर समत सब्ज लहरों का समंदर है। पानी के बहाव की मधुर आवाज़ें और ज़मीन पर बिखरी पत्तियों की नरमी आपके कदमों को एक खास सुकून देती है। यहाँ के रंग इतने गहरे और जिंदा हैं कि लगता है जैसे कुदरत ने अपने सबसे कीमती रंग सिर्फ इसी जगह के लिए बचा रखे हो। हवा में नमी है, लेकिन ये बोझल नहीं। ये नमी जिंदगी की खुशबू लिए हुए है। परिंदों की चहचहाहट और हुआ के नर्म झोंन के दिल को एक अजीब सुकून देते हैं। हर सांस के साथ लगता है जैसे आपके अंदर ताजगी उतर रही हो। ऐसा लगता है जैसे जमीन ने अपनी रूह को खुशबू में बदलकर इस हुआ में जुला दिया हो। जरा एक लम्हे के लिए आंखें बंद करे और सोचे कि अब इसी जंगल में हैं। अर्ध गिर्द सब्ज दरख्त, ऊंची टहनियां आसमान को छू रही हैं। धूप छन छन कर पत्तों के दरमियान से जमीन पर पड़ती है। पत्ते हल्की हुआ में सरसरा रहे हैं। कानों में ये जो आवाजें आ रही हैं, ये सिर्फ आवाजें नहीं, ये जिंदगी की मौसीकी है। रोशनी का ये खेल ऐसा है जैसे कोई फनकार रंगों के साथ कमाल की मुसव्वरी कर रहा हो। ये जंगल सिर्फ जमीन का हिस्सा नहीं, ये जमीन की रूह है। यहाँ का हर मंजर, हर आवाज हमें याद दिलाती है कि हम किस कुदरती दुनिया से ताल्लुक रखते हैं। कभी रोशनी बढ़ जाती है, कभी ढक जाती है। अगर आपके दिन की थकन है, अगर आपका दिल बोझल है, तो अमेज़न का ये मंजर इसे हल्का कर देगा। कहीं रोशनी की सुनहरी किरणें सीधी जमीन पर गिरकर इसे जगमगा देती हैं। यहाँ जो कुछ भी है वो असल है, खालिस है, कुदरत की महक से भरपूर है। देखे सामने ये पानी किस तरह बह रहा है, साफ शफाफ ठंडा पानी। कहीं साया फैलकर एक नर्म अंधेरा बना देता है। ऐसा लगता है जैसे जमीन का खून जो हर जानदार में जिंदगी दौड़ाता है। पानी की छन छन, किनारों से टकराती लहरें, धूप की किरणें पानी पर पड़ते हुए चमक रही हैं। ये रोशनी और अंधेरे का मिलाप ऐसा लगता है जैसे कोई खामोश मौसीकी चल रही हो। ये मंजर आंखों को ठंडक देता है। अगर अब करीब जाए तो शायद आपको पानी की खुशबू भी महसूस हो। अब आगे बढ़ते हैं तो जमीन का लम्स बदलता महसूस होता है।
उधर से गुजरती हुआ हल्की हल्की सरसराहट। कहीं मिट्टी नर्म और नम है, कहीं खुश्क पत्तों की तह बिछी है। ये सिर्फ हुआ नहीं, ये जंगल का पैगाम है कि सुकून अभी भी जिंदा है, जो अब के कदमों के नीचे आहिस्ता आहिस्ता सरसराहती है। ये पत्ते जो हल्की हवा में हल रहे हैं, ये एक खामोश बातचीत है कुदरत और इंसान के दरमियान। ये आवाज इतनी हल्की और मधुर है कि लगता है जैसे जमीन अपनी गार्कन सुना रही हो। ये जो परिंदों की आवाज़ें अब सुन रहे हैं, मुख्तलिफ लहजे, मुख्तलिफ अंदाज, कभी जोर से कभी धीरे। यहाँ का सुकून अजीब है। ये खामोशी शोर से खाली नहीं, बल्कि जिंदगी की हल्की हल्की आवाज़ों से भरी है। कभी हल्की सी हवा चलती है तो दरख्तों के पत्ते एक दूसरे से टकराते हैं, जैसे कोई सरगोशी कर रहा हो। ऐसा लगता है जैसे फितरत का एक बड़ा म्यूजिक शो चल रहा हो, जिसमें हर एक अपनी धुन गुनगुना रहा है। कभी कहीं से पानी के बहाव की हल्की सी झलक सुनाई देती है, जो कानों को एक खास राहत देती है। कोई चीख कर अपनी मौजूदगी का ऐलान कर रहा है, कोई धीरे से गुनगुना रहा है, कोई हवा के साथ खेल रहा है। ये शोर नहीं, ये अमन है। ये फितरत का गाना है, जो इंसान को याद दिलाता है कि सुकून खामोशी में नहीं, बल्कि जिंदगी के उन रंगों में छुपा है। चलते चलते सामने एक नदी आ जाती है। इसका पानी इतना शफाफ है कि अब इसमें आसमान का अक्स देख सकते हैं। आगे बढ़ी, ये दरख्तों का सिलसिला खत्म ही नहीं होता। ऊंचे ऊंचे तने, जिन पर सब्ज पत्तों की छतरियां बनी हुई हैं। पानी के ऊपर धूप की किरणें पड़ती हैं तो वो चमक उठता है, जैसे किसी ने शीशे के ऊपर सोना बखेर दिया हो। किनारों पर नमी, नरम जमीन और वो ठंडी हवा जो पानी के साथ आती है, आपको एक नए जगह में ले जाती है। सूरज की रोशनी जब उन पत्तों से छनकर जमीन पर गिरती है, तो जमीन पर एक हल्की सी सुनहरी चादर बिछ जाती है। अगर आप वहां बैठ जाए और चंद लम्हे आंखें बंद कर ले, तो ऐसा लगेगा जैसे वक्त थम गया हो, जैसे दुनिया का शोर पीछे रह गया हो। ये रोशनी का खेल, ये छाव का हसन, ये सब कुछ एक ख्वाब लगता है। यहां हर चीज अपनी जगह पर मुकम्मल है। कोई जल्दी नहीं, कोई शोर नहीं, सिर्फ एक तवाजुन, एक हम आहंगी। अगर आप गौर से देखें तो जमीन पर गिरे हुए पत्ते, जो हवा के साथ हल्के हल्के हरकत करते हैं। धूप, साया, हुआ, पानी, सब एक दूसरे के साथ मिलकर एक ऐसी दुनिया बनाते हैं। वो भी एक मंजर पेश करते हैं। ये जंगल कभी साकित नहीं होता, यहाँ हर लम्हा कुछ ना कुछ होता रहता है। जो इंसान के लिए सुकून का पैगाम है।
हवा, पानी, रोशनी, आवाजें सब मिलकर एक दुनिया बनाते हैं। ये वो सुकून है जो ना बाजार से खरीदा जा सकता है, ना मशीनों से बनाया जा सकता है, जो इंसान को अपनी तरफ खींचती है। आप महसूस करेंगे कि यहाँ वक्त रुक गया है। ये सुकून सिर्फ फितरत में है और ये जंगल इस सुकून की जीती जागती तस्वीर है। कोई शोर नहीं, कोई गालियां नहीं, कोई हार नहीं, सिर्फ जिंदगी की असल शक्ल। जब हल्की हल्की बारिश शुरू होती है तो फिजा का रंग बदल जाता है। ये जंगल इंसान को इसके असल से जोड़ देता है। बूंदें जब पत्तों पर गिरती हैं तो एक मीठी सी आवाज पैदा होती है, जैसे कोई नगमा बज रहा हो। यहाँ आकर एहसास होता है कि सुकून खरीदने से नहीं मिलता, सुकून कुदरत में छुपा है। बारिश की खुशबू, मिट्टी की महक, हवा की ताजगी सब मिलकर एक ऐसा लम्हा पैदा करते हैं जो कभी नहीं बुलाया जा सकता। ये सब्जा, ये पानी, ये हुआ, ये सब हमें सिखाते हैं कि दुनिया की असल दौलत ये नहीं जो हम कमाते हैं। बारिश के बाद जब धूप निकलती है तो हर पत्ता मोतियों की तरह चमकता है, बल्कि ये है जो हमें मुफ्त मिली है। लगता है जैसे कुदरत ने हर चीज को नए सिरे से सजा दिया हो। फितरत के ये खजाने, ये रंग, ये आवाजें, ये जंगल सिर्फ एक मंजर नहीं, ये एक एहसास है। ये इंसान के लिए वो नेमत हैं जिनकी कोई कीमत नहीं। यहां खड़े होकर लगता है जैसे हम अपनी असल को पा रहे हैं। यहाँ का हर लम्हा एक नई कहानी है। हम वही सांस ले रहे हैं जो हजारों साल से ये दरख्त ले रहे हैं। कभी बारिश आ जाती है, बूंदों की तप तप, जमीन की खुशबू और हवा में नमी। हम वही रोशनी देख रहे हैं जो सदियों से यहां आ रही है। कभी सूरज निकल आता है, रोशनी हर तरफ बखर जाती है। ये जंगल हमें बताता है कि जमीन का हसन किसी इमारत, किसी मशीन या किसी शहर में नहीं, बल्कि इसी सादगी में छुपा है। यहाँ का हर लम्हा एक सबक है। ये सिखाता है कि जिंदगी में सुकून तब आता है कभी धुंध छा जाती है, सब कुछ धुंधला जाता है। जब हम फितरत के करीब रहते हैं, ये याद दिलाता है कि हम जितनी भी तरक्की कर ले, जितनी भी ऊंची इमारतें बना ले, लेकिन असल राहत वही है जो उन सब्ज पत्तों, इस ठंडी हवा और इस बहते पानी में है। ये सब कुदरत के खेल हैं जो इंसान को हैरान कर देते हैं। ये जंगल हमें खामोशी की ताकत दिखाता है। ये बताता है कि खामोशी खाली नहीं होती। ये जंगल हमें एक सबक देता है, बल्कि इसमें कायनात की सबसे बड़ी मौसीकी छपी होती है। ये कि जिंदगी का असल हसन सादगी में है।
हर पत्ता, हर किरण, हर बूंद सब मिलकर एक ऐसा गीत गाते हैं जो दिल को छू लेता है। शोर से दूर, लालच से दूर, सिर्फ फितरत के करीब। और जब शाम होती है तो मंजर और भी दिलकश हो जाता है। सूरज जब ढलता है तो आसमान पर रंग बखर जाते हैं। अगर हमने अपनी जमीन को महफूज ना रखा, अगर हमने फितरत को बर्बाद किया, तो ये हुसैन मनाजिर सिर्फ तस्वीरों में रह जाएंगे। सुनहरी, नारंगी, हल्के जामनी रंग आसमान को ऐसे सजाते हैं। इसलिए जब भी मौका मिले फितरत के करीब जाइए। जैसे किसी ने पानी पर रंग घोल दिए हो। ये मंजर ऐसा होता है कि अब चाकर भी आंखें नहीं हटा सकते। इसके रंग देखिए, इसकी खुशबू महसूस कीजिए, इसकी आवाजें सुनिए। अंधेरा छाने लगता है तो जंगल एक नए रूप में आ जाता है। क्योंकि ये सुकून ना किसी बाजार में मिलेगा, ना किसी मशीन से। धुंध की हल्की परत, ठंडी हुआ और जमीन से उठती नमी का लम्स। ये सुकून सिर्फ कुदरत में है। ये सब मिलकर एक ऐसी कैफियत पैदा करते हैं जो बयान से बाहर है। ऐसा लगता है जैसे कायनात आपको गिले लगा रही हो। अमेज़न का ये सफर यही बताता है कि जमीन कितनी हुसैन है। जैसे ये जंगल आपको अपनी पनाह में ले रहा हो। ये अमेज़न का जंगल सिर्फ दरख्तों का हुजूम नहीं, और हम कितने खुशकिस्मत हैं कि हमें ये दुनिया मिली। ये जमीन की सांस है, ये जिंदगी की सबसे खूबसूरत तस्वीर है। इसे संभाले, इसे मोहब्बत करे और इसमें जी। अगर हमने इस हसन को ना बचाया, अगर हमने इस सुकून को खत्म कर दिया, तो हम सिर्फ एक जंगल नहीं खोएंगे, हम अपनी असल खो देंगे। उम्मीद है कि इस सफर ने आपके दिल को सुकून दिया, आपकी आंखों को ठंडक दी। इसलिए जब भी मौका मिले इस फितरत को महसूस करें। और आपको ये याद दिलाया कि जिंदगी खूबसूरत है अगर हम इसे महसूस करें। इसकी खुशबू में सांस ले, इसकी रोशनी में जी और इसके सुकून को दिल में बसाए। क्योंकि यही सुकून हमारी असल दौलत है। और यही दौलत हमेशा कायम रहनी चाहिए।